साइड ले लें आप। बताइएगा, आज आपका मकान तोड़ दिया गया है, इसके बारे में किसने मकान तोड़ा है और क्या कार्रवाई? विभाग वाले तोड़े हैं सर। आज से तो नहीं ले रहे हम, जब से मान ला आज 40 साल पुराना कब्जा है हमारा। आज प्रूफ ना होने कारण हमको मकान से और ज़मीन से बेदखल करने की बड़ी बरसात में घर तोड़ा इन्होंने। हमें कोई नोटिस की सूचित भी नहीं की इन्होंने। अच्छा, आपको नोटिस नहीं दिया गया? नहीं दिया। और जैसे मोहन सरकार आने के बाद परेशानी बढ़ती जा रही है। अच्छा, आपको सामान निकाला नहीं निकाला आपने मकान? सर सामान गेहूँ रह गए, कई हमारे बर्तन ठिकरे आधे रह गए, आधे जैसे तैसे करके निकाले। जी, आपका नाम? जगदीश। कहाँ रहते हो आप? शिवनीपुर।